एलके इलेक्ट्रॉनिक शॉप में आपका फिर से आपका स्वागत है। देखिए मेरे पास ये छोटा मिनी ब्लूटूथ आया हुआ है। इसमें जो है कि साउंड जो बहुत कम आता है, तो इसमें हम देखिए कनेक्ट, उसके बाद इसमें कनेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद म्यूजिक इसमें बजा के दिखाते हैं आपको। देखिए म्यूजिक को हम फुल कर दिए मोबाइल से। देखिए आवाज़ देखिए कितना कम आ रहा है। मोबाइल से हम फुल कर चुके हैं। देखिए वॉल्यूम को फुल कर दिए। उसके बाद यहाँ से भी फुल कर देते हैं। देखिए वॉल्यूम से भी फुल कर दिए, लेकिन साउंड देखिए कितना थोड़ा थोड़ा आ रहा है। तो यहाँ से भी फुल कर देते हैं हम। देखिए कर चुके हैं। उसके बाद भी आवाज़ नहीं आ रहा है बढ़िया से। तो हम क्या करना है उसके बाद हमको बताते हैं आपको। स्क्रू को खोल लेते हैं। तो देखिए सब स्क्रू को इस तरह से खोल लिए, सिर्फ 2 को बचा था। उसके बाद आपको जो चेक करना है, तो आपको बता देते हैं क्या चेक करना है। तो देखिए इसमें क्या लगा हुआ है, आईसी लगा हुआ है। और देखिए इसमें कुछ नहीं है। देखिए एक स्पीकर है और एक ट्रांसफार्मर है। देखिए 1.5 एम्पेयर का है। तो इसमें ख़राब होने का जो रीज़न है, ख़राब हो सकता है जो आईसी है ये ख़राब हो सकता है, क्या कि आईसी से हो जाएगा। तो फटाफट से हम आईसी को खोल लेते हैं। आईसी खोलने के लिए एक वायर लेते हैं कॉपर वाला। देखिए इस तरह से एक वायर ले लेना है। उसके बाद इसमें पेस्ट लगा लेना है। ये जो साउंड आ रहा है था हल्का हल्का, साउंड हल्का होने का रीज़न जो है यही है कि आईसी इसका जो प्रॉपर तरीक़ा से काम नहीं करता है, तो इसका जो साउंड है वो नहीं निकल पाता है। तो देखिए यहाँ पे जो आईसी लगाया हुआ है इसको हम ड्राई सोल्डरिंग करते हैं। तो देखिए इसी तरह से खोलिएगा, आप आसानी से खोल सकते हैं। ये ड्राई सोल्डरिंग कर दिए हैं आईसी को। अब इसका स्क्रू जो है वो स्क्रू को खोल लेते हैं। तो देखिए स्क्रू को खोल लिए। उसके बाद आईसी को बाहर निकालेंगे। तो देखिए आईसी खुल चुका है। तो ये आईसी जो है ये 2030 ही है, 2030 आईसी है। तो 2030 आईसी न्यू हम लगाते हैं इसमें। इसको हटा देते हैं, न्यू आईसी लेते हैं। इसलिए आईसी लगाने से पहले इसमें पेस्ट हम लगा ले, ज़रूरी है ये चीज़। तो देखिए इस तरह से पेस्ट को लगा देंगे आईसी पे। आईसी को हम कस दिए। उसके बाद इसमें जो है सोल्डरिंग कर देंगे। देखिए प्रॉपर तरीक़ा से सोल्डरिंग कर देंगे। उसके बाद बोर्ड को क्लीन कर देना है। क्लीनर से कीजिए या पेट्रोल से कीजिए, लेकिन साफ करना चाहिए बोर्ड को। तो मेरे पास पेट्रोल ही है। उसके बाद पेट्रोल से ही साफ कर देंगे। तो देखिए हम इसको साफ कर दिए। तो देखिए इसको हम साफ कर लिए। वॉल्यूम फुल हो चुका है 30%। उसके बाद मोबाइल से कनेक्ट करते हैं इसको। देखिए ब्लूटूथ ओपन किए। उसके बाद यहाँ पे सर्च करते हैं, देखते हैं। क्लियर हो चुका है। तो देखिए इससे आवाज़ आया साउंड। उसके बाद देखिए इसमें नॉन कॉपीराइट सॉन्ग को फिर से प्ले करते हैं। तो देखिए इसमें प्ले किए। देखिए यहाँ वॉल्यूम इसका भी फुल कर देते हैं मोबाइल का। देखिए वॉल्यूम भी फुल कर दिए। तब भी देखिए इसका जो साउंड है वो कम ही आ रहा है। जितना साउंड आना चाहिए वो ना आ रहा है। तो इसका हम बॉडी को खोल लेते हैं, इसको हटा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
उसके बाद देखिए स्पीकर को इस तरह से हम दबा के देखते हैं। तो देखिए स्पीकर को हम जब दबाते हैं साउंड जो निकलता है बढ़िया निकलने लगता है। देखिए इसको दबाते हैं तो साउंड बढ़िया निकलता है। तो हम करना क्या है, दूसरा स्पीकर हम लगा के इसमें देखते हैं। देखिए स्पीकर को जब दबाते हैं तो देखिए यहाँ से देखिए ये साउंड फ्रेश आने लगता है। देखिए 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 स्पीकर को दाबते हैं तभी निकलता है आवाज़। ये स्पीकर जो है ना, इसका कॉइल शॉर्ट हो चुका है। स्पीकर को, ये पुराना वाला स्पीकर को खोल लिए। उसके बाद देखिए ये न्यू स्पीकर को हम लगा दिए। देखिए लग चुका है स्पीकर। उसके बाद आपको टेस्ट करके दिखा देते हैं। तो इसमें हम पहले लाइन देते हैं। तो देखिए इससे ये ब्लूटूथ भी बोल दिया, साउंड भी आ गया बढ़िया से। तो उसके बाद इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं। तो देखिए कनेक्ट करते हैं। देखिए ये कनेक्ट हो गया। और उसके बाद आप म्यूजिक बजा देते हैं। तो कॉपीराइट सॉन्ग बजाते हैं। देखिए वॉल्यूम फुल कर दिए। प्रॉब्लम था, ये स्पीकर शॉर्ट हो चुका था। तो आप मल्टीमीटर से चेक कीजिएगा तो आपको ये कंटिन्यूटी आवाज़ दिखाएगा, लेकिन ये ख़राब हो गया है। तो स्पीकर ख़राब होने से आपका जो आईसी लगा हुआ था वो 2030 आईसी भी ख़राब हो गया था। तो इसी तरह का हमारे रिपेयरिंग का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं रिपेयरिंग के साथ, न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। तो देखिए एक बार और आपको बजा के दिखा देते हैं। देखिए